हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक्यूप्रेशर से बताने जा रही हूँ इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने का पॉइंट, इम्यूनिटी को इंक्रीज़ करने के पॉइंट। क्या हो रहा है आजकल, जैसे मौसम बार बार बारिश का हो जा रहा है, कभी गर्म हो जा रहा है, बहुत तेज़ी से गर्मी आ जा रही है, बहुत तेज़ी से मौसम चेंज हो जा रहा है अचानक से। और ठंडा तो क्या है, मतलब बारिश हो जा रही है, थोड़ा सा टेम्परेचर डाउन हो जा रहा है और उसकी वजह से क्या हो रहा है, इन्फेक्शन हर जगह हो रहा है और लोग खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार लगा रह रहा है। और जो खांसी है वो इतनी ज़्यादा हो रही है कि वो क्योर नहीं हो पा रही है, बहुत लंबा टाइम चल जा रही है, जल्दी ठीक नहीं हो पा रही है। थ्रोट में भी इन्फेक्शन लंबा टाइम हो जा रहा है, थ्रोट की स्वेलिंग आ जा रही है और नेज़ल कैविटी पूरी कंजेशन हो जा रहा है और फीवर आ जा रहा है। तो फीवर में क्या होता है, टैबलेट खा रहे हैं तो वो जल्दी उस पर रिकवरी नहीं आ पा रही है और उसमें भी क्या हो रहा है कि बॉडी में रिकवर नहीं हो पा रही है, कि फीवर को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं। अब इसकी वजह से इम्यूनिटी डाउन है, तो इम्यूनिटी डाउन होने की वजह से कोई भी रिकवरी फास्ट नहीं हो पाती किसी भी डिजीज़ में। अगर आपकी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग हो तो कोई भी डिजीज़ होती है तो आपको वो एक तो बहुत तेज़ी से आपको ज़्यादा इफेक्ट नहीं करेगी, थोड़ा बहुत तो ये है कि लेट के आराम करके ठीक हो जाता है, मगर वो इतनी ज़्यादा क्रिटिकल हो जाती है कि लंबे दिनों तक खिंच जाती है और कोई भी मेडिसिन खाते हैं, पावर बढ़ाते चले जाते हैं डॉक्टर, मगर वो रिलीफ नहीं आ पाता है, कंट्रोल में नहीं आ पाता है। तो इस चीज़ को का मतलब होता है कि आपकी इम्यूनिटी भी बहुत वीक हो गई है। अब इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग कर लेंगे तो आपकी जो प्रॉब्लम है डिजीज़ रिलेटेड वो ख़त्म हो जाएगी। कोई भी डिजीज़ अगर आएगी भी तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं क्रिएट करेगा बॉडी के अंदर और वो जल्दी भी ठीक हो जाएगी, क्योर होने में फास्ट हो जाएगा अगर इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग होगी। इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग होना बहुत ज़रूरी है। अगर इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग नहीं होगी तो आप कहीं पे भी किसी के कोई बीमार व्यक्ति अगर बैठा हो, कोई बीमार लोग कोई बैठे हो, उसके पास अगर आप बैठ रहे हैं या उसके पास से निकल के जा रहे हैं और छींक रहा है, स्नीजिंग कर रहा है या कफ कोल्ड हो रहा है, यानी नाक बह रही है बार बार या खांस रहा है, तो उसकी जो भी इन्फेक्शन है वो एयर के थ्रू आपकी बॉडी में एंटर कर जाते हैं। अगर आपकी इम्यूनिटी वीक होगी तो आपको भी इसी तरह से सेम प्रॉब्लम हो जाती है। अगर इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग होगी तो कोई इफेक्ट नहीं आएगा। बस आपको क्या होना है, इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनाना है। इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए आपको बस ये एक्यूप्रेशर का पॉइंट लगा लीजिए, आपकी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग होने लग जाएगी। ठीक है, लगाने के लिए ज़रूरत होगी डॉक्टर टेप की, पेपर टेप की, किसी मेडिकल या सर्जिकल के शॉप से ले लीजिएगा। 1/2 इंची का टेप है, स्किन फ्रेंडली टेप है, कोई और सा टेप नहीं यूज़ करेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। जिन्होंने कोर्स करा उन्हें पता है एक्यूप्रेशर में यूज़ होती है बियर मैग्नेट, जो एक तरह से वाइट होती है और एक तरफ से येलो होती है, टोन सीडर का काम करती है, प्लस माइनस एनर्जी होती है, नॉर्थ पोल साउथ पोल। ये बियर मैग्नेट ह्यूमन बॉडी के प्रेशर पॉइंट को स्टिमुलेट करने के लिए, बैलेंस करने के लिए बनाई गई है। इसमें पावर उतनी दी गई है जो ह्यूमन बॉडी के प्रेशर पॉइंट को स्टिमुलेट कर सके, बैलेंस कर सके। पॉइंट जो मैं बताने जा रही हूँ टीसीएम का बताने जा रही हूँ, जिन्होंने टीसीएम पढ़ी वो लोग समझ जाएंगे, बाकी लोग लोकेशन देख करके पॉइंट लगा लीजिएगा। टीसीएम के पॉइंट पर आपको बियर मैग्नेट लगानी है और अगर आपको कलर की नॉलेज है तो कलर लगा सकते हैं। इस बात का ध्यान रखिएगा कि कलर के ऊपर आपको बियर मैग्नेट नहीं लगानी है, या तो आप बियर मैग्नेट लगा लीजिए या फिर कलर लगा लीजिए, एक बार में एक ही मेथड यूज़ कर लीजिए। ठीक है, पॉइंट की लोकेशन समझ लीजिए। ये हमारा इंडेक्स फिंगर है, इंडेक्स फिंगर बिल्कुल बीच जो मेरिडियन चलती है वो पेरिकार्डियम के मेरिडियन चलती है। ठीक है, तो ये मिडिल जॉइंट से थोड़ा ऊपर अपर जॉइंट की तरफ बढ़ेंगे तो ये पॉइंट आ जाता है P4, पेरिकार्डियम का 4 पॉइंट है। या तो आप इस फेरेंक्स को हाफ कर लीजिए, एग्जैक्ट यहाँ पे पॉइंट आ जाता है तो P4 हो जाएगा। और ये मिडिल फिंगर में जो बीच में मेरिडियन चलती है वो स्टार्टिंग में, तो यहाँ पे कहते हैं इसको स्प्लीन। तो ये स्प्लीन की मेरिडियन आ रही होती है, अपर जॉइंट से थोड़ा ऊपर की तरफ ही रहेगा पॉइंट, इसको कहते हैं बीचों बीच में स्प्लीन का 4, SP4। ये SP4 है, ये P4 है, पेरिकार्डियम का 4 है, ये स्प्लीन का 4 है। इस कंडीशन के अकॉर्डिंग कि इम्यूनिटी आपकी बार बार डाउन हो रही है, इन्फेक्शन बढ़ जा रहा है, तो इसको इन्फेक्शन रिमूव करने के लिए पॉइंट को कर जाएंगे सीडेड। सीडेड करने का तरीका रहेगा कि बियर मैग्नेट पेपर टेप में से येलो विजिबल हो जाता है तो इसको सीडेड कहलाता है। देखिए ये येलो की विजिबिलिटी आ रही है, इस तरह से हम इसको पॉइंट को हम लगा लेंगे तो ये सीडेड कहलाएगा। ये देखिए ये हमारा येलो विजिबल हो रहा है तो ये सीडेड कहला रहा है। दोनों ही पॉइंट ये येलो विजिबिलिटी है, इस तरह से दोनों पॉइंटों को येलो विजिबल करके लगा लीजिए तो सीडेड कहलाएगा। 10 से 12 घंटे लगा के रखिए, डेली लगाइए जब तक कि आपकी लगे कि इम्यूनिटी ठीक हो गई है, तब इसको लगाने रोक सकते हैं। और
आपको थकान वकान ख़त्म हो जाएगी, इम्यूनिटी जब स्ट्रांग हो जाएगी, ठीक है। लेजीनेस ख़त्म हो जाता है, किसी तरह का वर्क भी कर रहे होते हैं तो उसमें भी लेजीनेस नहीं आती, आप एक्टिव हो जाते हैं, तो इम्यूनिटी स्ट्रांग हो जाती है, ठीक है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, ताकि लोगों को पता चल जाए कि पीछे सभी तरह की डिजीज़ को ट्रीट कर देते हैं, क्योर कर देते हैं, कंट्रोल कर देते हैं, रूट को उसको ठीक कर देते हैं। फ्यूचर में दवा का भी प्रॉब्लम नहीं आती, बस लाइफ स्टाइल को ठीक रखना होता है। बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा, जब भी मैं नए वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल जाएगा। लाइक करना ना भूलिएगा। इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू वेरी मच, सी यू नेक्स्ट टाइम।